वाह, हमारे पास है यहाँ पर बहुत सारे खिलौने। ये देखो, कार है, यहाँ पर हमारे सामने ट्रैक्टर है। वाह, ये छोटा सा प्यारा सा स्कूटर भी है। वाह, ये कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। उसके बाद यहाँ पर हमारे पास एक ट्रक है और एक ऑटो रिक्शा भी खड़ा हुआ है। अरे ये क्या? अरे ये तो ब्रिज दिखाई दे रहा है। इस ब्रिज के यहाँ पर मुझे ट्रेन की पटरी भी दिखाई दे रही है। लगता है इस पे ट्रेन आने ही वाली है। मुझे आवाज़ भी आ रही है। ये देखो, अरे ट्रेन आ गई। अरे वाह वाह वाह, ये ट्रेन कितनी ब्यूटीफुल दिखाई दे रही है। वाह, ये ट्रेन बहुत ब्यूटीफुल दिखाई दे रही है। वाह, ये देखो यहाँ पर ये ढोल बजा रहा है। वाह, उसके बाद एक ब्यूटीफुल हाउस में यहाँ पर ये गाय खड़ी है। ओहो, ये बेबी भी खड़ी हुई है। अरे ये क्या? रनवे पर हेलीकॉप्टर भी, एरोप्लेन भी खड़ा हुआ है। अरे शायद बेबी इससे कहीं जाना चाहती है। चलो चलो चलो, जल्दी से एरोप्लेन को चलाते हैं। ओह अरे वो एरोप्लेन तो उड़ गया। वाह, ट्रेन नीचे से आ रही है। ओह चलो, अब हम ब्रिज पर इस ट्रैक्टर को चढ़ाते हैं। चलो ट्रैक्टर, ब्रिज पर चढ़ो। नीचे से ट्रेन आ रही है। चलो ट्रैक्टर। ओह, ट्रैक्टर ब्रिज पर चढ़ चुका है। वाह, ये देखो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। अब हम इसको यहाँ से नीचे गिराने वाले हैं। ओह, ट्रैक्टर नीचे गिर गया। ओह, ट्रेन से एक्सीडेंट हो गया ट्रैक्टर का। वाह, चलो अब हम इसे यहाँ से जल्दी से हटाते हैं। हमने हटा दिया। चलो चलो चलो, अब हम इस कार को यहाँ पर चढ़ाएंगे। ये देखो, ये कार यहाँ पर चढ़ रही है। वाह, दोनों कार एक साथ चढ़ रही हैं। चलो अब हम इस कार को यहाँ से चलाते हैं और पुल से नीचे गिराते हैं। ओहो, पुल के नीचे देखो ट्रेन भी आ गई है। वापस से ट्रेन आ गई है। ओहो, अब हम इसको यहाँ से नीचे गिराते हैं। ये देखो, कहीं ट्रेन से कार का एक्सीडेंट न हो जाए। ओह, जो हो गया एक्सीडेंट, लेकिन थोड़े से बच गए। ओ ये क्या? यहाँ पर ये चूहा क्यों खड़ा हुआ है? अरे इस चूहे को भी ब्रिज पर चढ़ा के देखते हैं। चलो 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 चलो, जल्दी से चलो। ये चूहा भी जा रहा है ब्रिज पर। ओह, अरे चूहा किसी ब्रिज पे जा रहा है? देखो देखो देखो। अरे वाह यार, ये तो बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। वो चूहा ब्रिज पर चढ़ चुका है। अब हम इसको यहाँ से नीचे गिराएंगे। ओ, चूहा भी नीचे गिर गया। चलो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो।